सो गाइस, एक बंदे ने मेरी वीडियोस के नीचे कमेंट किया कि भाई एक बहुत बड़ी बोतल लो और बहुत सारे पटाखे लो और फिर उन बहुत सारे पटाखों को उस बड़ी बोतल के अंदर भर दो और फिर उन पटाखों के अंदर आग लगा दो। सो गाइस, आइडिया काफी कमाल का है यार। तो ये रहे बहुत सारे पटाखे और ये रही बहुत बड़ी बोतल। ऑलराइट गाइस, सो लेट्स डू दिस। हमारे तो खून में ही टाइटेनियम है, आप ऐसा कुछ भी घर पे करने की कोशिश मत कीजिएगा। ओह गाइस, लुक एट दैट, हमारी कितनी बड़ी बोतल कितनी सी हो गई। ऑसम गाइस, वो ये भी बहुत ज्यादा गर्म है। तो यार एक बात तो कहनी पड़ेगी, बंदे का आइडिया कमाल था यार, एक नंबर। मतलब कि मजा आ गया यार। तो गाइस, मुझे तो इसमें बहुत ज्यादा मजा आया। अगर आपको भी इसमें बहुत ज्यादा मजा आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फिर इस घंटी बटन को दबाइएगा। और मैं मिलता हूं आपके इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ओह माय गॉड, इट वाज ऑसम यार। बाय बाय।